अस्सलाम वालेकुम। ये आप देख रहे हैं हाई स्पीड की 150 है इन्फिनिटी। स्पोर्ट्स लुक में बहुत बेहतरीन बाइक है। कलर भी इसका बहुत प्यारा है, ग्रीन कलर है। ये इसकी डिमांड जो है वो 3,15,000 रुपये है। जो इस वीडियो के थ्रू हमारे पास जो व्यूवर्स आएंगे उनके लिए स्पेशल डिस्काउंट है, उनको मिल जाएगी 3 लाख रुपये की। 2024 का मॉडल है, अनरजिस्टर्ड है, अप्लाइड है, 1900 किलोमीटर चली हुई है, कंडीशन 10 आउट ऑफ 10 है। ये आपको विद रजिस्ट्रेशन प्राइस आपको मैं बता रहा हूँ 3 लाख रुपए की। इस वीडियो के लिए स्पेशल डिस्काउंट है, इस वीडियो के थ्रू जो बंदे आते हैं। नंबर 03052218 658। मोहम्मद हसीब नाम है, इरम ऑटोज़, अकबर रोड।